इस मासूम कुत्ते को खाने के लिए जंगली कुत्ते इसके पीछे लग जाते हैं। फिर ये कुत्ता अपनी जान बचाने के लिए लगातार भागता रहता है और एक पहाड़ के सामने आकर फंस जाता है। फिर वो सारे जंगली कुत्ते इसे घेर लेते हैं और मिलकर इस मासूम कुत्ते पे अटैक करते हैं। फिर एक एक करके सारे कुत्ते काटने लगते हैं ताकि वो तुरंत ही मर जाए। अचानक ये सारे कुत्ते रुक जाते हैं क्योंकि इस मासूम कुत्ते की जान बचाने के लिए इसका दोस्त वहाँ पे आ जाता है। फिर ये दोस्त इन कुत्तों को पकड़ पकड़ कर मारता है और कुत्तों को वहाँ से भगा देता है और अपने दोस्त की जान बचा लेता है। अगर अच्छे दोस्त हमारे साथ हो तो हम किसी भी मुसीबत का सामना कर सकते हैं।